हेलो मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली। तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल राहुल लोनी ब्लॉग्स में। तो गाइज़ यहाँ पे मैं और मेरे पतिदेव दोनों ही रेडी हो चुके हैं। गाइज़ आज हम लोग जा रहे हैं रांची का चिड़ियाघर घूमने। गाइज़ वही रांची का सबसे बड़ा पार्क है। गाइज़ वहाँ पे जा रहे हैं। यहाँ पे हम लोग बैठ गए बाइक पे और चल दिए चिड़ियाघर के लिए। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। गाइज़ अब हम लोग थोड़ी देर में पहुँच भी जाएंगे। तो गाइज़ यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं हम लोग आ गए, पहुँच गए। और सबसे पहले यहाँ पे लिए गाइज़ टिकट। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं हम लोग टिकट काउंटर पे आके सबसे पहले टिकट लेंगे यहाँ से। उसके बाद गाइज़ आगे निकलेंगे और चलिए आप सभी को दिखाएंगे कितना बढ़िया है पार्क और कितना बड़ा सा है। गाइज़ वैसे मैं तो पहली बार आई हूँ यहाँ पे, मेरे पति देव भी यहाँ पे पहली बार ही आए हैं। गाइज़ तो गाइज़ यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं हम दोनों यहाँ पे गाइज़ पहुँच गए। और गाइज़ आप सब यहाँ का नज़ारा देख सकते हैं कितना प्यारा है और कितना बढ़िया लग रहा है। गाइज़ तो हम लोग अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। गाइज़ इस पूरे ब्लॉग में गाइज़ आप सभी को देखने को मिलेगा जितने भी यहाँ पे जानवर पशु पक्षी जो भी हैं सभी का नाम के साथ मिलेगा देखने को सामने से। तो गाइज़ मेरे वीडियो को आप सभी बिना स्किप किए हुए देखिएगा। गाइज़ यहाँ पे हम लोग गाइज़ आगे आप सभी देखिए